अस्सलाम वालेकुम। किसी भी वजह से पोल्ट्री बर्ड्स के सांस के निज़ाम यानी अमले तनफ़्फ़ुस में मौजूद हवा के गुजर वाले रास्ते में इजाफी बलगम इकट्ठी होने लगे तो निज़ाम तनफ़्फ़ुस के काम करने की सलाहियत मुतासर होने लगती है और फिर यही इजाफी रेशा जानदार को मुख्तलिफ मसाइल में मुब्तला कर देता है, जैसा कि गरगराहट, जकड़न, हर जैसी आवाज सुनाई देना, मुश्किल से सांस लेना, खाने पीने में कम दिलचस्पी दिखाना, कमजोरी और मिलती जुलती अलामत। ऐसा परिंदा जिस कदर नजरअंदाज होगा उसी कदर पेचीदगियों का शिकार होगा। जितना जल्दी हो सके मुतासरा जानदार अलग करें, इसे कदरे साजगार माहौल में रखें जहां दर्जा हरारत 25 से 30 डिग्री सेल्सियस, नमी 60 से 65 से 75% के दरमियान और मुनासिब हवा का गुजर हो। साफ बर्तन लें, इसमें 1 लीटर नीम गर्म पानी भर के आधा चम्मच नमक शामिल करें। तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद गले में इजाफी रेशे वाले जानदार को पीने के लिए दें। खुद ना पिए तो वक्फे से सिरिंज की मदद से पिलाएं। जैसे ही मुतासरा परिंदे में कुछ सेहतियाबी दिखाई दे तो नीम गर्म के बजाय ताज़ा पानी फराहम करें जिसमें मल्टी विटामिन्स या कोई भी मौसर इम्यून बूस्टर शामिल करके दें। ये तमाम सरगर्मियां और इब्तदाई इलाज मुआवजा मुतासरा परिंदे के निज़ाम तनफ़्फ़ुस से जकड़न कम करने, इजाफी बलगम बाहर निकाल कर सांस लेने में रवानी बहाल करने के सिलसिले में इंतहाई कारगर साबित होती हैं। लेकिन अगर सूरत हाल पहले से ही पेचीदा हो तो उस सूरत में बतौर तिब्बी अमदाद कोई ना कोई ब्रोंकोडायलेटर मौसर दवा भी इस्तेमाल करवाएं। बतौर ब्रोंकोडायलेटर वेंटोलिन या फ्री एयर या फिर करीबी वेटनरी क्लिनिक से किसी भी नाम से आसानी दस्तयाब होने वाला बाअसर ब्रोंकोडायलेटर खरीद सकते हैं जो कि इजाफी रेशा बाहर निकाले, हवा के गुजर वाले रास्तों में पट्टों को रिलैक्स करे और फेफड़ों तक हवा के मुनासिब बहाव को यकीनी बनाए। जबकि बतौर मौसर दवा घरेलू पैमाने पे वेटनरी क्लिनिक से निज़ाम तनफ़्फ़ुस से मुंसलिक मसाइल के इलाज मुआवजा के सिलसिले में कोई भी बाअसर एंटीबैक्टीरियल खरीद कर इस्तेमाल करवाएं। शदीद गर्मी के दौरानिया में अंदरूनी जिस्मानी दर्जा हरारत मोहलक हद तक पहुंच जाए तो जानदार हीट स्ट्रोक की जद में आ जाता है। इसी इजाफी जिस्मानी गर्माइश और डिहाइड्रेशन यानी जिस्म में पानी, नमकियात, मादनियात की कमी के बायस अंदरूनी जिस्मानी निज़ाम और आज़ा मुतासर होने लगते हैं। नतीजा नुकसान की सूरत में सामने आता है। अब जैसे ही आपको इस तरह की हीट स्ट्रेस, हीट स्ट्रोक जैसी अलामत दिखाई दे तो इन हंगामी हालात में फौरी इक़दामात ज़रूरी हो जाते हैं, जैसा कि मुतासरा जानदार को फौरन किसी ठंडी जगह पे लाएं, नमक या इलेक्ट्रोलाइट्स मिला पानी पिलाएं, मुनासिब हवादार जगह का बंदोबस्त करें या इस तरह के डस्ट बाथ एरिया में रखें जहां परिंदा अपने जिस्मानी दर्जा हरारत को मुख्तसर मुद्दत में नॉर्मल कर सके। कुछ देर बाद फल सब्जी या कूत बश घरेलू या मतवाजन गजा मुहैया करें। पेचीदा सूरत हाल में टॉनिक्स इस्तेमाल करवाएं। जब जानदार कदरे नॉर्मल हो तो हल्की मिकदार में ताज यानी कलगी पे पानी स्प्रे करें। परों को फैलाएं ताकि परों के दरमियान ज्यादा से ज्यादा हवा का गुजर हो सके। मुकम्मल कोशिश किया करें कि परिंदा इस नौबत तक न पहुंचे क्योंकि ऐसी सूरत हाल में जिस्मानी ताकत का तेजी से ज़िया होता है। आप जो गजा खिलाते हैं, जो सप्लीमेंट्स पानी में शामिल करके देते हैं, वो जिस्म को नहीं लगते, मतलब मसलसल एनर्जी ज़ाया होती रहती है और बाज़ औक़ात शदीद मुतासरा आज़ा की सेहतयाबी में काफ़ी अरसा लग जाता है। इस दौरान महंगी अद्वियात इस्तेमाल होंगी, इजाफी मशक्क़त दरकार होगी और कीमती वक्त भी लगेगा। लिहाजा पुरसकून माहौल मुहैया करें और वक्तन फ़ौक्तन अहम इक़दामात उठाकर पोल्ट्री बर्ड्स को हीट स्ट्रोक की जद में आने से बचाएं। जानदार गर्मी के तनाव का शिकार हो जाएं तो मुख्तसर ही मुद्दत में अजसाम से कीमती इलेक्ट्रोलाइट्स का ज़िया होने लगता है और परिंदे नमकियात की कमी के बायस नढाल हो जाते हैं। नतीजा जिस्मानी ताकत की कमी, अंदरूनी अज़ा की खराबी, जिस्म में पानी के साथ साथ अहम ग़ज़ाई अज्जा की कमी, लूज मोशन, कमज़ोर नशोनुमा, कम पैदावार और दीगर पेचीदगियों मुख्तलिफ मसाइल की सूरत में सामने आता है। इसलिए जैसे ही परिंदे की ऐसी ज़ाहरी जिस्मानी सूरत हाल दिखाई दे तो बिला ताहीर नमकियात की कमी पूरी करवाने, जिस्मानी खुलियों बाफ्तों को तरोताज़ा रखने
और गर्मी के तनाव, जहनी दबाव से बाहर निकालने के लिए करीबी मेडिकल स्टोर से 20 से 25 रुपए की कीमत में ORT खरीद कर मतलूबा मिकदार महसूस दौरानिया से इस्तेमाल करवाएं। लगभग 21.5 ग्राम की इस पैकिंग में सोडियम क्लोराइड, पोटाशियम क्लोराइड और विटामिन सी महसूस मिकदार से मौजूद हैं, जो कि मौसम गर्मा में पोल्ट्री बर्ड्स के लिए भरपूर नेमत हैं। आपके पास मौजूद चिकन्स दिन के 10 घंटों में 1 लीटर पानी पीने की अहलियत रखते हैं, तो इसे 1 लीटर साफ ताज़ा पानी में ORT शामिल करके फलाक को पीने के लिए दें। तरीका इस्तेमाल बगौर समझें। सबसे पहले मतलूबा मिकदार में पानी लेकर उबालें, फिर ORT शामिल करें ताकि मुकम्मल हल पजीरी को यकीनी बनाया जा सके। अब पानी को कदरे ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए एक साइड पे रख दें, यानी नॉर्मल दर्जा हरारत पे आने दें। तसल्ली बख्श मिक्सिंग करें। इस दौरान मुकम्मल एहतियात बरतें ताकि जरसूम में पाउडर या पाउडर मिले पानी तक न पहुंचे। इन तमाम मराहल से गुजरने के बाद चिकन्स को ये महलूल पिलाएं। फलाक 10 घंटों में 1 लीटर पानी पी सकता है, तो साफ बर्तन में 1 लीटर ताज़ा पानी भरें, पानी उबालें, साशे डालें, मिक्सिंग करें। दर्जा हरारत नॉर्मल होने पे ये अमेज़ा उस बर्तन में डालकर पोल्ट्री बर्ड्स के सामने रखें जिसमें फलाक पहले से ही पानी पीने का आदी है। 10 घंटों के पानी के 2 या 3 हिस्से बनाएं, या एक ही मर्तबा 10 घंटों का पानी भर के ऐसा बंदोबस्त रखें कि पानी का दर्जा हरारत नॉर्मल रहे और जानदारी से दिलचस्पी से इस्तेमाल करते रहें। दौरान खरीदारी तसल्ली करें कि आप एक महफूज पैकिंग खरीद रहे हैं। तारीख तनसीह यानी एक्सपायरी डेट बगौर देखें। इजाफी नमी, ज़्यादा गर्मी, धूप से बचाएं और बच्चों की दस्तरस से दूर रखें। ORT मैसर न हो तो बतौर मतबादल ORS साशे इस्तेमाल करवाएं। किसी भी वजह से जिस्म में पानी, नमकियात, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो जाए तो ऐसी सूरत हाल को हम डिहाइड्रेशन का नाम देते हैं और मुख्तलिफ फ्लूइड्स, माया या साल्ट्स वगैरह का इस्तेमाल करवा के जिस्म में पानी, नमकियात, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी पूरी करवाने पे नॉर्मल जिस्मानी सूरत हाल को हम रिहाइड्रेशन कहते हैं। और जिस्म के बेहतर काम करने के सिलसिले में रिहाइड्रेशन इंतहाई ज़रूरी है। मौसम गर्मा में जगह फी परिंदा बढ़ाएं, यानी फलाक को कदरे इजाफी जगह फराहम करें। ग्राम फी परिंदा कम करें। पानी 3 से 4, 4 से 5 मरतबा ताज़ा भरें। विटामिन सी, बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करवाएं। डस्ट बाथ सहूलत मैसर करवाएं। बवक्त ज़रूरत डिवर्मिंग यानी किरम कुशी करवाएं। सफाई सुथराई का खास ख्याल रखें। जरासीम कुशी के हवाले से कोई ना कोई मौसर डिसइंफेक्टेंट पेशगी मैसर रखें और बायोसिक्योरिटी मतलब फलाक की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ पे समझौता ना करें। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।